तिन शेरों की कहानी एक बार की बात है जंगल में सिंबा और बगीरा नाम के दो शेर रहते थे जो बहुत ही अनोखे थे अनोखे इसलिए थे कि सिंबा सुनहेरा शेर था और बगीरा सफेद वो दोनों भाई बहुत ही मिल जुलकर जंगल पर राज करते थे जंगल के सारे जानवर इन दोनों से बहुत खुश थे जंगल में दिन बहुती शांती से गुजर रहे थे एक दिन पास के जंगल से एक काला शेर उस जंगल में आता है वो बहुती खुंकार था वो जैसे ही जंगल में आया बेचारे मासुम जानवरों को बड़ी बेरे में से मारने लगा काला शेर रात के अंधेरे में शिकार करता था जंगल के सारे जानवर बहुत परिशान थे कि आखिर कोन उनका शिकार कर रहा है एक दिन काले शेर की नजर सिंबा और बगिरा पर पड़ती है वो अपने मन में सोचता है यू वो सोच रहा था कि वही कुछ दूर खड़ा सिंबा बगिरा से कहता है देखो भाई बगिरा मैं कुछ जरूरी काम से पास के जंगल में जा रहा हूँ शाम तक वापस आ जाओंगा तुम अपना खयाल रखना ठीक है वैया आप भी अपना खयाल रखना और जल्दी वापस आना सिंबा वाँ से चला जाता है ये सब सुनकर काले शेर के मन में एक खयाल आता है और वो सोचता है लगता है भगवान मुझ पर कुछ जादा ही महरबान है यही मोका है मैं इस सफेज शेर को मार कर उसकी खाल पहन लूँगा और सुनरे शेर के साथ जंगल पर राज करूँगा जैसे ही मोका मिलेगा मैं उस सुनरे शेर को भी मार रा लूँगा तब सारा जंगल मेरा हो जाएगा और ये सारे जानवर मेरे गुलाम ये सोचकर काला शेर बगिरा पर चुपके से नजर रखता है और जैसे ही मौका मिलता है वो बगिरा पर पीचे से वार करता है बगीरा अचानक हुए हमले से घबरा जाता है और पलटवार कर नहीं पाता वो वही मर जाता है काला शेर बगीरा की सफिद खाल पहन लेता है शाम को सिंबा वापस आता है और बगीरा से कहिता है बगीरा भाई सुना है पास के जंगल से एक बहुती खतरनाक और बेरहम काला शेर हमारे जंगल में आया है हमें हमारे जानवरों को सावधान करना होगा ये कहे कर सिंबा सारे जानवरों की एक सभा बुलाता है और कहिता है देखो साथियो, खबर मिली है कि हमारे जंगल में एक काला शेर आया है, जो बहुत ही खतरनाक है मैं और बगिरा उसे जल्दी पकड़ लेंगे, तब तक तुम सब अपना अपना खयाल रखना ये सुनकर बगिरा की खाल में छुपा काला शेर अपने मन में सोचता है अरे वारे सिंबा, तू क्या मुझे पकड़ेगा, मैंने तो तेरे भाई को मार कर उसकी खाल पहन ली है, अब बहुत जल्दी तेरा भी काम मैं तमाम कर दूँगा यू वो अपने खयालों में था कि सिंबा कहता है अरे बगीरा, किन खयालों में खोए हुए हो तुम, कुछ कहो बगीरा के खाल में छिपा काला शेर अपने आपको संभालते हुए कहता है हाँ हाँ, आप लोग सावधान रहो, हम जल्दी उस काले शेर को पकड़ लेंगे सिंबा और बगीरा की बात सुनकर सारे जानवर बहां से चले जाते है काला शेर, सफेद शेर की खाल में बड़ी ही बेरे मिसे जंगल के जानवरों का शिकार करने लगा जंगल के सारे जानवर बहुती डरे हुए थे, उन्हें कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि आखिरकार जंगल में क्या हो रहा है, वो सब सिंबा के पास जाते है तब गाय केती है, महराज रक्षा कीजिए, उस खुनी काले शेर ने मेरे बच्चे को मार डाला वो धीरे धीरे सब को खतम कर देगा, इससे पहले कि ये जंगल शम्शान बन जाए, उस काले शेर को मार दीजिए ये कहे कर गाय रोने लगती है, गाय के रोने को देखकर सिंबा और बाकी के जानवरों की आखों में भी आसु आ जाते है सिंबा की बात सुनकर सारे जानवर वहाँ से चले जाते है, सिंबा उदास बेटा था, ये देख बगीरा अपने मन में सोचता है अगर पता चले कि इसके भाई बगीरा को भी मैंने मारा है, तो सोचो ये और कितने खून के आसुर होएगा यू वो मन ही मन खुश हो रहा था और जंगल में गूम रहा था, कि तब ही उसकी नजर एक हीरन पर पड़ती है और वो जड़ से उस पर हमला करता है और उसे खाने लगता है ये सब दूर खड़े हाथी और लोमडी देख लेते हैं और वो डरते डरते जाकर सिंबा को सारी बात बताते है ये क्या कह रहे हो तुम, मेरा भाई बगीरा ऐसा नहीं कर सकता लगता है तुम लोगों को कोई गलत फ़ेमी हुई है माहराज, हम सच कह रहे है हमने हमारी आखों से बगीरा को हीरन का शिकार करते हुए देखा है लोमडी ये कह रही थी कि तब ही वहाँ बगीरा आता है बगीरा को देखाती और लोम्रिवा से भाग जाते है सिम्बा सोच में पड़ता है कि तब ही बगीरा कहता है क्या बात है भाईया ये लोग ऐसे क्यों भाग रहे है कुछ नहीं तुम बताओ तुम कहा गए थे वो मैं यूही घूमने गया था जरा सिम्बा देखता है कि बगीरा के मूँपर खून लगा हुआ था तब वो बगीरा से कहता है सुन बगीरा मैं चाचा जी से मिलने पास के जंगल जा रहा हूँ तुम अपना और जंगल के जानवरों का खयार रखना ठीक है भाईया सिम्बा वहाँ से चला जाता है मुझे जल्द ही इस सिम्बा को भी खत्म करना होगा कि तब ही सिम्बा दहार मारते हुए वहाँ आता है काला शेर सिम्बा को देखकर डर जाता है अरे ओ काले शेर तेरी ये मजाल कि तूने मेरे भाई की जान ली और न जाने कितने मासूम जानवरों की तुझे जीने का कोई हक नहीं है अरे वा सिम्बा चलो अच्छा हुआ कि तुझे पता चल ही गया मैं भी तेरे भाई की खाल में रह रहकर ठक गया हूँ ये सुनते ही सिम्बा को बहुत गुसा आता है और वो काले शेर पर हमला करता है दोनों के बीच जम्प लड़ाई होती है आखिरकार काला शेर सिम्बा की ताकत के सामने हार जाता है और मर जाता है ये देख जंगल के सारे जानवर खुश हो जाते है सफेद शेर बचपन का रहस्य जंगल का राजा शेर अपनी पतनी शेरनी के साथ रहता था शेरनी गर्भवती थी राजा शेर के पास काला चीता रहता था जो बहुत ही वफादार बनने का नाटक करता था पर वो अपने मन में शेर को मार कर जंगल का राजा बनना चाता था इस बात से अंजन शेर और शेरनी काले चीते पर बहुत विश्वास करते थे वो उसे अपने परिवार का ही एक सदस्य मानते थे एक दिन शेर शिकार करने जंगल में जाता है कि तभी काला चीता अपने वफादार लकडबगों के पाग जाकर कहता है देखो साथियो यही मोका है उस शेर को खत्म करने का आज उसकी पत्नी बच्चे को जनम देने वाली है वो अपनी पत्नी और होने वाले बच्चे को लेकर बहुत परिशान है वो शिकार पर गया है मैं चाहता हूँ कि वो शिकार करके वापस अपनी पतनी के पास ही न जाए जैसे ही तुम लोग शेर का काम तमाम करोगे मैं उधर शेरनी और उसके बच्चे को खत्म कर दूँगा ये सारी बाते वही कुछ दूर पर जाड़ियों में खड़ी लोम्डी सुन लेती है और भागते हुए शेरनी के पास आती है शेरनी एक सफेद बच्चे को जनम देती है लोम्डी शेरनी को सारी बात बताती है शेरनी बच्चे को जनम देने की वज़े से बहुत ही कमजोर थी वो खड़ी भी नहीं हो पा रही थी लोमडी की बाते सुनकर वो तो फूट फूट कर रोने लगती है और लोमडी से कहती है देखो लोमडी इससे पहले कि उस दरिंदे की नजर मेरे बच्चे पर पड़े तुम इसे यहाँ से ले जाओ और देखो लोमडी तुम उससे वादा करो कि तुम इसकी मा बनकर इसकी देख भाल करोगी इसे एक नीडर और हिमत वाला शेर बनाओगी आगे जाकर यही अपने माबाप के खुनका बदला लेगा हाँ मैं वादा करती हूँ कि मैं इस बच्चे को एक नीडर और हिमत वाला शेर बनाओँगी यह कहकर लोमडी उस बच्चे को लेकर वहाँ से चली जाती है इधर लकडबगे शेर को मार डालते है कालाचीता शेरनी और उसके बच्चे को मारने के लिए उसके पास आता है शेरनी कंजोर बड़ी हुई थी कालाचीता शेरनी को मार डलता है कालाचीता शेरनी के बच्चे को बहुत ढूनता है पर वो उसे कही भी नजर नहीं आता काला चीता जंगल का राजा बन जाता है और जंगल के जानवरों पर अपनी हुकूमत चलाने लगता है वो जंगल के जानवरों के साथ बहुत ही सक्ति से पेश आता था अगर कोई उसकी बात ना माने तो वो उसे बेरहमी से मार डालता था जंगल के सारे जानवर काले चिते से बहुत परेशान हो चुके थे दूसरी और लोमडी शेरनी के बच्चे को काले चिते की नज़ा से छुपा कर पाल रही थी वो उसे शेरू केकर बुलाती थी शेरू भी लोमडी को ही अपनी मा समझ रहा था लोम्री शेर को जंगल के कानून और दुश्मन से बचने की योजनाएं सिखाने लगती है देखते ही देखते शेरू बड़ा हो जाता है वो बहुत ही ताकतवर और हिम्मत वाला शेर बन जाता है एक दिन शेरू जंगल में घूम रहा था किता भी काले चीते की नजर शेरू पर पड़ती है काला चीता शेरू को देखकर एक पल के लिए चोग जाता है उसे अपनी आखों पर विश्वास नहीं होता है वो अपनी आखें मलते हुए फिर से शेरू की ओर देखता है तब शेरू वहा नहीं था काला चिता अपने मन में सोचता है ये सच था या मेरा वहम मुझे इसकी जाच करनी होगी ये सोच कर वो इधर उधर गुमता है पर शेरू का कुछ पता नहीं चलता असल में जब काले चिते की नजर शेरू पर पड़ी तब लोम्री भी वही थी जैसे ही लोम्री ने काले चिते को देखा वो जट से शेर को वहां से हता लेती है मा क्या हुआ तुम इतनी परेशान और डरी हुई क्यों हो बेटा अब लगता है कि मैं तुमारे जनम का रहस्य तुम्हें बता दू रहस्य कैसा रहस्य मा बेटा तुम मुझसे हमेशा एक सवाल करते थे ना कि मैं और तुम इतने अलग क्यों हो क्योंकि मैं तुमारी असली मा नहीं हूँ तुम इस जंगल के राजा शेर और शेरनी के बेटे हो जिने काले चिते ने धोके से मार दिया था बेटा ये कहे कर लोमडी शेरू को सारी सच्चाई बताती है कि तबी वहां काला चिता शेरू को ढूनते हुए आता है अच्छा तो वो तुम हो जिसने शेरनी के बच्चे को इतने साल मुझसे चुपा कर रखा काला चिता शेरू की ताकत के सामने हार जाता है और मारा जाता है इस तरह से शेरू अपने माता पिता के खुनी को मार डालता है शेरू जंगल का राजा बन कर एक अच्छा राजा होने का करतव्य निभाता है वो अभी भी लोम्री को ही अपनी मा मानता है और उसी के साथ खुशी खुशी जीवन गुजारता है